नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी आखिर क्यों आती है? दरअसल हिचकी तब आती है जब हमारी डायफ्राम मांसपेशी यानी सांस लेने वाली मुख्य मांसपेशी अचानक अनियंत्रित तरीके से सिकुड़ जाती है। ये सिकुड़न अक्सर बहुत जल्दी खाने, कार्बोनेटेड ड्रिंक पीने, ज्यादा हंसने या पेट में गैस भर जाने से हो सकती है। जब डायफ्राम झटके से सिकुड़ता है तो हमारे गले की वोकल कॉर्ड्स अचानक बंद हो जाती हैं और एक हिक जैसी आवाज निकलती है, जिसे हम हिचकी कहते हैं। ज्यादातर हिचकियां सामान्य होती हैं और खुद ब खुद रुक जाती हैं, लेकिन अगर हिचकी लगातार लंबे समय तक चलती रहे तो डॉक्टर से सलाह लेना जरूरी है। तो अब जब भी हिचकी आए, समझ जाए कि आपकी डायफ्राम मांसपेशी शरारत कर रही है।